जब आप सो रहे होते हैं तो आपके गले की मांसपेशियां इतनी ढीली हो जाती हैं कि सांस की नली संकरी हो जाती है। जब आप सांस अंदर और बाहर लेते हैं तो हवा को उस संकरी नली से गुजरने में परेशानी होती है। जैसे ही शरीर हवा को अंदर धकेलता है, गले का ढीला टिश्यू कंपन करने लगता है। इसी वजह से खर्राटों की आवाज आती है। आमतौर पर यह नुकसानदेह नहीं होती, लेकिन बहुत ज्यादा तेज खर्राटे ऑक्सीजन की कमी का संकेत भी हो सकते हैं।